ये वाह, देखो कितने सारे खिलौने हैं यहाँ पर। ट्रैक्टर ट्रॉली कितने सारे लाइन में खड़े हुए हैं। देखो वाह, कितने बड़े बड़े ट्रैक्टर है, ट्रॉली है, डंपर है यहाँ पे। देखो वाह, कितने मस्त मस्त खिलौने हैं। चलो अपन ट्रक को अपने लोडिंग कर लेते हैं। वाह देखो, वरना बिट्टू छिट्टू आ जाएंगे। देखो अपने सबसे पहले सुपर कार रखते हैं इसके अंदर। वाह, और रखते हैं अपने ट्रक को, रखते हैं इसके अंदर। वाह देखो, अपने ट्रक को लोडिंग कर रहे हैं अपन। और ये दूसरा वाला ट्रक यहाँ पे आ गया। वाह, जल्दी जल्दी लोडिंग कर लेते हैं, वरना बिट्टू छिट्टू आ जाएंगे तो अपने सारे खिलौने ले जाएंगे। ये देखो ट्रेन कितनी मस्त ब्लू येलो कलर की। वाह, चलो और देखते हैं। और यहाँ पे देखो एक और ट्रेन है यहाँ पर ग्रीन कलर की। वाह, कितनी प्यारी ट्रेन। देखो इसमें चिंटू मिंटू बैठे हुए हैं। चलो इसको यहाँ रख लेते हैं। और देखो ये बिट्टू चिट्टू की बस है। देखो बिट्टू चिट्टू वरना अपनी बस को लेकर भाग जाएंगे। वाह, चलो और रखते हैं और देखते हैं और क्या है यहाँ पे। देखो ये तो ट्रक है। वाह, कितना प्यारा ट्रक है। देखो इसके अंदर देखो डायनासोर है। और दूसरा देखते हैं, दूसरा वाला ट्रक देखो कितना ऊंचा हो गया अपना ट्रक। देखो वाह, चलो ये वाला देखो रेड वाला ट्रक कितना मस्त। देखो कितना प्यारा ट्रक है। वाह, चलो इसको भी यहाँ रख लेते हैं। और दूसरा दूसरा ट्रक देखते हैं यहाँ पे। दूसरा क्या रखते हैं अपन। ये देखो स्कूल वाली बस कितनी प्यारी है। वाह, मुझे बहुत मजा आएगा। तो बहुत सारे खिलौने हो गए मेरे पास। और ये वाला देखो है, ये तो एरोप्लेन है वाइट कलर, कितना मस्त एरोप्लेन है। चलो अपने ट्रक को साइड में पार्किंग लगाते हैं, वरना बिट्टू सिट्टू आ जाएंगे तो अपने सारे खिलौने लेके भाग जाएंगे। चलो दूसरे वाले ट्रक को अपन इसके अंदर लोडिंग करते हैं। वाह, चलो जल्दी जल्दी लोडिंग कर लेते हैं अपने ट्रक को, खिलौनों को। वाह, चलो ये वाला ट्रक भी रखते हैं इसके अंदर। देखो लोयन है। वाह, कितना प्यारा लोयन है। इसके अंदर इन्होंने बंद करके रखा हुआ है। ये वाला ट्रक भी है, इसके अंदर रख देते हैं। और दूसरे देखते हैं। और ये देखो स्कॉर्पियो व्हाइट कलर की, कितनी मस्त स्कॉर्पियो। देखो ओ नो, इसके पीछे वाला गेट खराब हो गया है, टूटा हुआ है। देखो यहाँ पे। चलो और देखते हैं। और ये देखो कितना बड़ा ट्रक है यहाँ पर। देखो ये तो कंस्ट्रक्टर ट्रक है। वाह, कितना प्यारा है ये इसके अंदर ट्रैक्टर रख देते हैं अपने ग्रीन कलर का महिंद्रा का। वाह, चलो और देखते हैं और क्या रखेंगे यहाँ पे। और देखो बहुत सारे खिलौने हैं यहाँ पर। चलो जल्दी जल्दी ये कितना बड़ा हेलीकॉप्टर है। चलो इसको अपन रख देते हैं, वरना बिट्टू सिट्टू इसको तोड़ देंगे। एक पंखड़ी पहले से तोड़ दी इन लोगों ने। वाह, अपना ट्रक देखो कितना लोडिंग हो गया है। चलो चलते हैं, बाय बाय।